फ्रेंड रेनॉल्ट डस्टर 2012 का मॉडल है, 110 इंजन है। गाड़ी के अंदर कस्टमर का कंप्लेंट था कि गाड़ी नॉकिंग करता था और झटका लेता था गाड़ी काफ़ी। तो हमने इसका इंजेक्टर चेक किया तो 4 नंबर और 3 नंबर ख़राब दिखा रहा था। तो इसके जो इंजेक्टर के नंबर्स आते हैं वो किस जगह से आते हैं, टाइमिंग साइड से नहीं आते फ्रेंड। तो इसके हमने इंजेक्टर देख सकते हैं बाहर निकाल लिए। इसके फ्लाईव्हील साइड से नंबर काउंट होता है 1 2 3 4, इस तरीके से इसका नंबर काउंट होता है 1 2 3 4। ये टाइमिंग साइड से नहीं चालू होता है फ्रेंड, रेनॉल्ट में यहाँ से चालू होता है। तो जो कि फ्लाईव्हील साइड से ही हमें 1 नंबर 2 नंबर और 3 नंबर 4 नंबर एंड करना है यहाँ पे हमारा, जो कि फ्लाईव्हील साइड अपना टाइमिंग साइड में। ओके फ्रेंड, वीडियो पसंद आएगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को।